बहुत ज्यादा है, 30 dB कम कर दो जरा। अबे जा बे, माता रानी का भंडारा है, उत्सव मना रहे हैं, साउंड ज्यादा है, डीबी ज्यादा है, बोलता है। परीक्षा है, पढ़ना मुश्किल हो रहा है। माता को प्रणाम करके उसका भभूत लगा लो, पास हो जाओगी। तुम लोगों की पार्टी में भी तो कितना जोर का था। सना, अब लाउड स्पीकर की प्रॉब्लम खत्म। थैंक्स। ए शेखर, माइक तोड़ के साला। रुक रुक, बोला ना। मैजिक जानता है शायद। सामान सब खींच लिया।